दोस्तों ये है आईफोन 11। इसका देखिए फ्लैश लाइट यहाँ से काम नहीं कर रही है। देखिए मैंने ऑन कर दी लेकिन यहाँ पे फ्लैश लाइट देखिए नहीं चल रही है। और इसका क्या है कि इसका ऑन ऑफ का बटन है, पावर बटन, ये भी देखिए यहाँ से काम नहीं कर रहा। देखिए मैं दबा रहा हूँ, ये बटन देखिए काम नहीं कर रहा है। तो आज मुझे इस फ़ोन की इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। और दोस्तों मैं आया हूँ कस्टमर के ऑफिस जहाँ मुझे फ़ोन को रिपेयर करना है। तो दोस्तों देखिए अब मैंने प्रॉब्लम को जो है कि ठीक कर दिया है। देखिए इसका बटन भी काम कर रहा है और उसका फ्लैश लाइट भी काम कर रही है। तो दोस्तों अगर आप भी दिल्ली के हो तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। अपने आईफोन में कोई दिक्कत है तो हमारे नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करिए और आप अपने आईफोन को अपने आंखों के सामने रिपेयर करवाइए। ओके, थैंक यू।